आज मैं बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार पिज्ज़े की रेसिपी लेके आई हूँ तो जिसको देख के आपका दिल खुश हो जाएगा सबसे पहले मैं डो को तैयार करती हूँ ये एक कप मैंने दूध का ले लिया है एक चम्मच ईस्ट का शामिल कर दिया है और एक चम्मच मैंने चीनी पिसी हुई चीनी का शामिल कर दिया है हाफ टी स्पून नमक का शामिल कर दिया है ना मिक्स कर लेंगे इतना ध्यान रखना है कि इस ताज़ा होनी चाहिए इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे सफेदी इसकी डाल देनी है सर्दी निकाल लेनी है वह बाद में इस्तेमाल करेंगे। अच्छी तरह इसको मिक्स कर लेना है ये मैं एक कप मैदे का ले लिया और दो कप मैदे का मैंने लेने हैं जब ये अच्छी तरह इकट्ठा हो जाए मैदा तो चम्मच को निकाल देना है और चार चम्मच जितना तेल डाल देना है ऑयल अब इसको मैंने अच्छी तरह छह से सात मिनट मसल मसल करके गूंद लिया है अब इसको थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है ऐसे करके अभी किसी ज गर्म जगह पे रख देना है तो ये मैंने चिकन लिया है और तिक्का बोती के जितना मैंने काटा है और पहले वाश कर लिया है और फिर काट लिया है तो ये हम शाम कर देंगे इस बॉल में तो ये मैंने स्पाइसी मसाले लिए हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर वन टी स्पून है तिक्का मसाला और हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर हाफ़ टी स्पून नमक वन टी स्पून कुटा हुआ खुश्क धनिया हाफ़ टी स्पून है गार्लिक पाउडर और हाफ टी स्पून है ओरिगानो तो ये सारे मसाले इसमें शामिल कर देंगे बसमिनिम अब एक इंच का टुकड़ा अदरक का मैंने कूट के जिंजर का मैंने पीस के तो ये मैंने डाल दिया है और ये चार चम्मच आयर के मैंने शामिल कर दिए अब इसको डक कर पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखते हैं तो ये मैंने पैन रख दिया है अब बना लेंगे वाइट सॉस तो जिसके लिए मैंने दो चम्मच आयल के शमल कर दिए अब दो चम्मच आयल के थे और दो चम्मच मैंने पैदे के ले लिए। तो ये दूध डाल दूँगी एक कप दूध डाल दिया अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर देना है कि इसकी गुठली वगैरह ना बने और ये डालूंगी मैं हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर हाफ टी स्पून नमक हाफ टी स्पून पे थोड़ा सा कम है नमक हाफ टी स्पून है और इगान हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च उसमें रहीम तो शामिल कर देंगे तो ये मैंने हाफ टी स्पून चिकन पाउडर शामिल कर दिया है इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा तो ये मैंने चीज़ स्लाइसेस ये शामिल कर दिए तो अब इसको मेल्ट होने तक का लेना अब ये देखें इसकी कितनी मजे की तार बन रही है ये देखें अब इसने ठंडा हो के और भी फिक हो जाना है तो अब इसको उतार लेते हैं हम पैर भी दे रख दिया चूल्हे के ऊपर अब इसमें डाल देंगे ये चिकन जो हमने मैरिनेशन करके रखा हुआ है तो अब थोड़ा सा कलर ये शमल कर दूंगी इससे ये बहुत चिकन का कलर अच्छा आएगा चिकन का खूबसूरत कलर हो गया तो अब इसने पानी भी छोड़ दिया हर की आँच पे इसको ढक कर पकाएंगे तो इसके अंदर थोड़ी सी जगह बना लेंगे अब तो मैंने ये कोला ले लिया इसके तो ऊपर थोड़ा सा आइल डाल देंगे डक दूँगी तो धुआँ खत्म हो गया अब इसको निकाल दूँगी गैस को बंद कर दूँगी अब इस तो ये देखें दो अच्छे से राइज हो गई है इसके ये देखें अब इसको थोड़ा सा गूंद देंगे ऐसे करके अब इसको रोटी को उठा लेना अब तो इसके ऊपर ये रोटी रख देंगे इस तरह करके काट लेना छी की मदद से तो अब हम इसके निशान के ऊपर ऊपर ये चीज़ लगा देंगे इस पट्टी को ऐसे ठहाना है यहाँ पे रख देना है और यहाँ से पट्टी एक को है यहाँ से रख देना है और इस तरह ही एक पट्टी की उस तरफ रख देनी है और दूसरी पट्टी ठा के दूसरी तरफ रख देनी है अब यहाँ से कांटे की मदद से शराख कर देंगे अब जी मैंने जो वाइट सॉस बना के तैयार की है इसको लगा देंगे ऐसे करके अब ढेर सारी चीज लगा देंगे ये मैंने चीज खुद तैयार की है टे लगा देंगे अब थोड़े से प्याज ये लगा देंगे अब ये टमाटर ये लगा दूंगी मैं ये शिमला मिर्च शामिल कर दूंगी थोड़ी सी चीज़ फिर लगा दूंगी दो बनाएंगे तो ये मैंने पांच मिनट पहले ही हीट होने के लिए रख दिया था तो अब इसमें रख अब तो इसको पच्चीस से तीस मिनट तक इसको पका लेंगे अब काटते हैं और ये देखें माशाल्लाह से बहुत ही जबरदस्त शायद ही आपने ऐसे बनाया होगा और आप देख के तो दिल खुश हो जाएगा बहुत ही मजे का और टेस्टी पिज्ज़ा बन के तैयार हुआ ये देखें ये देखें माशाल्लाह से इसको भी काट लेते हैं ये दूसरा ये तैयार हो गया ये भी पक गया ये देखें माशाल्लाह से बहुत ही टेस्टी और मज़े का पिज़्ज़ा बन के तैयार होया तो ये देखें माशाल्लाह से तीन पिज़्ज़े दो कप से तीन पिज़्ज़े बड़े बड़े बन गए हैं तो दो चीज़ वाले हैं एक वाइट सॉस वाला तो पतीले में बनाए हैं में में मेरे पास ओवन भी है इसलिए मैंने बनाया कि जिनके पास ओवन नहीं है वो भी बना के तो मज़े से ये खा सके ये ये भी तो वीडियो अच्छी लगे इसे तो इसे लाइक करें एक पिज्जा बीस मिनट में तैयार हुआ है वो पहला था तो पतीले में इतनी हीट नहीं हुई थी तो उसको बीस मिनट लगे माशाल्लाह से देखें उससे भी ज्यादा ये अच्छे बने हैं तो ये दो भी कितनी राइज हुई है ये भी देखें माशाल्लाह से वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें साथ ही बेल के बटन को प्रेस कर दें कि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे